sure guys, happening is about Tahakul here, and guys today we are going to have आज हम खेल जा रहे हैं parrot live simulator। तो guys ये मैं आपको फंक्शन बताता हूँ, आगे पीछे ऐसे, और ये आगे ये पीछे ये लेफ्ट ये राइट। और गाइस जहाँ से छलांगे मारता है यहाँ से नीचे आता है और इस बटन से ऊपर जाता है, मतलब टेक ऑफ करता है। तो गाइस और इस बटन से स्पीड लेता है, ये आप ज़्यादा देख भी सकते हैं, ये इसकी पीछे से वो स्पीड निकले। और गाइस बहुत ही अच्छी गेम आप लोग खेल सकते हैं, ये लोग आप लोग मतलब बहुत ही अच्छी गेम। तो चले गाइस गेम स्टार्ट करते हैं। चलो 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 कहाँ चले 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 हम चले चले चलो। गाइस बहुत ही अच्छी गेम है गाइस। हमारा मिशन है इस का कि हम लोगों ने लेवल 6 तक पहुंचना है। और गाइस एक पेट व्लॉग भी आ रहा है बहुत जल्द, आपने गैस करना है कमेंट सेक्शन में कि वो कौन सा पेट है। तो चलिए गाइस, और गाइस वो मैं बहुत अफसोस हुआ कि 60 सब्सक्राइबर पास कोई सब्सक्राइब भी नहीं करता। तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब। ओके अब चले नीचे उतरते हैं। थोड़ी सी वॉकिंग शॉकिंग। अब गाइस हम लोगों ने दो ऑप्शन है, पिकअप फूड और ईट फूड। हम लोग खा लेंगे, हमें भूख लगी है। चलो उड़ान भरो उड़ान, चलो लेट्स गो। चलो चलो चलो। ये वाटर टर्न वाटर ड्रिफ्टिंग, क्या ड्रिफ्टिंग मार रहा हूँ मैं, वाटर ड्रिफ्टिंग यार, क्या ड्रिफ्टिंग मार रहा हूँ। मजा आया। ये पूरा पंख फैला के ये ऐसे पूरा ऐसे। ये नीचे उतरेंगे हम लोग, थोड़ी सा नीचे उतर लो, इसी में भलाई, वरना पहाड़ आगे आना ठुका के सीधा। चलो चलो चलो, लेफ्ट साइड राइट साइड। इतने भी ड्रिफ्टर नहीं मारते, नहीं हम तो ड्रिफ्टर हैं। चलो जी चलो, रिपी या चलो चलो। नीचे उतरता है। ये एरर किस चीज़ का है? ये नीचे उतर के ये कोई भी नहीं है भाई, यहाँ से निकलते हैं इधर से। कोई एरर सैडर नहीं है, हमको पागल बना रहे हैं, ये सारे मिलके हमको पागल बना रहे हैं। ये वुल्फ मैं तो छोड़ूंगा, आई डोंट छोड़ेंगी यू। चले बढ़ते हैं, चलो चले हम, चलो ले चलते रहो। ये क्या गाइस, इसके अंदर जाना पड़ेगा, बहुत मिस्टीरियस चीज़ है। इतनी तेज क्या ड्रिफ्ट है। You are at home, you can buy different items, improve your each item effect character of your पढ़ लिया बस। नीचे उतरो, थोड़ा सा एक्सप्लोर। ये कैसा पागल सा हूँ मैं, इससे अच्छा तो पागल हूँ मैं। क्या ये क्या ये क्या, यहाँ पे डिब्बे अजीब से पड़े हैं। बाय रॉकेट 150, हमारे पास अभी अंडा है। कितने अंडा अभी
अंडा है हमारे पास। चलो चले नीचे थोड़ा उतरे, ये टनल से गाइस क्या, चलो इस टनल में जाके देखते हैं। और चल कहाँ फिर रहा है, ऊपर लगाया फिर। चलो चलते हैं। ये कौन सी जगह पे आ गया, लगता है इसका दूसरा रूम होगा। दूसरा रूम बहुत चलो ये क्या, बाय लेडी बग अटैक 180 वो उससे अच्छा था, वो वाला सस्ता था। बाय सॉकर बॉल एनर्जी 90, मेरे पास अभी 90 रुपये भी नहीं है। चलो निकलो, चलो भाई चलो निकलो निकलो, चलो निकलो निकलो निकलो, शाबाश जल्दी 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 निकलो, जल्दी जल्दी निकलो, जल्दी जल्दी जल्दी। तो गाइस बस मैं कहता हूँ काफ़ी है गाइस। लास्ट में आप लोगों ने उस पेट का मतलब पेट जो है वो सिलेक्ट करना कौन सा है, वो कमेंट बॉक्स में बताना है लाजमी। और गाइस लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलेंगे इंशाल्लाह कल एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़। गाइस लाइक शेयर सब्सक्राइब प्लीज़ कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा प्लीज़, ठीक है। नाम भी बताना है। ओके अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।